कुछ ऐसा गए ऊंचा आला हजरत का दुनिया भर में होता गए चर्चा आला हजरत का। बातिल को बातिल लिखा और हक लिखा इस वास्ते सब फतवों पर भारी गए फतवा आला हजरत का। यूं तो तैबा जाने के लाखों रास्ते हैं लेकिन हमको सीधा लगता गए किसको सीधा लगता गए किसको सीधा लगता गए बोलो हमको सीधा लगता गए रास्ता